तो यहाँ पर दोस्तों हमारे पास सीलिंग फ़ैन है और इस पंखे में दोस्तों लाइट देने पर खट खट की आवाज़ आ रही थी। तो यहाँ पर हम इसको बिना बेरिंग चेंज किए ही दोस्तों खट खट की जो आवाज़ है उसको हम ठीक कर सकते हैं। तो आपका स्वागत हमारे यूट्यूब चैनल संजू लाइट 1218 पर, जहाँ पर आपको लाइट के बारे में नया नया वीडियो और नई जानकारी हमेशा लगातार मिलती रहेंगी। तो यहाँ पर दोस्तों हम इस सीलिंग फ़ैन को कैसे ठीक करें, इसमें खट खट की आवाज़ आ रही है। तो हमने जैसे ही सीलिंग फ़ैन को खोला तो यहाँ पर हमने इसकी ऊपर और नीचे की जो बॉडी है उसको अलग कर दिया है, इसका स्टार्टर को निकाल लिया है। इसके दोनों बेरिंग हमने चेंज किए तो बिल्कुल बेरिंग इसके ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए जो बेरिंग है बिल्कुल ठीक हैं और बिल्कुल नए बेरिंग पड़े हुए हैं। तो यहाँ पर दोनों कवर के जो बेरिंग हैं बिल्कुल ठीक है, लेकिन दोस्तों इसको जैसे ही हम इस पर लाइट लगाते हैं, लाइट देते हैं तो ये खटखट की आवाज़ करना शुरू कर देता है। तो हम इसको कैसे ठीक करें बिल्कुल आसान तरीके से, बिल्कुल बिना खर्चा किए हुए। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर दोस्तों कमेंट और चैनल को हमारे सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो यहाँ पर दोस्तों अगर आपके पास भी सीलिंग फ़ैन है, आपके घर पर लगा हुआ है और उसमें खटखट की आवाज़ आती है, जब आप उसे खोल कर दोस्तों देखते हैं उसके दोनों वायरिंग ठीक हैं, फिर दोस्तों हम परेशान होते हैं, कन्फ्यूज होते हैं कि इसमें क्या चीज़ ख़राब है जो खटखट की आवाज़ कर रही है। इसमें बस छोटी सी कमी है और इस छोटी सी कमी के लिए दोस्तों हम अपने सीलिंग फ़ैन के दोनों वायरिंग को चेंज कर देते हैं, लेकिन दोस्तों जो पंखे की आवाज़ है दोस्तों खटखट आने की वो दोबारा आने लगती है। तो यहाँ पर दोस्तों वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर दोस्तों कमेंट, और वीडियो से अगर आपको कुछ सीखना है तो वीडियो को आप पूरा देखें या फिर वीडियो को छोड़ सकते हैं। तो दोस्तों जो भी इसमें पंखे में कमी है वो है इस पंखे की सॉकेट पर। तो हमें बस छोटा सा काम करना है और जो खटखट की आवाज़ दोस्तों आ रही थी बिना खर्चा किए हुए हम उसे मिनटों में सेकंडों में ठीक कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको स्टार्टर को यहाँ पर दोस्तों देखिए जो हमारे स्टार्टर के अंदर जो रॉड लगी होती है, तो यहाँ पर जो आगे की रॉड और जो पीछे की रॉड, तो यहाँ पर जब हमारा जो कवर है वो यहाँ पर चलता है तो आप यहाँ पर ध्यान से देखना दोस्तों, जो हमारे पंखे की सॉकेट की जो रॉड है दोस्तों वो यहाँ पर घिस चुकी है। तो यहाँ पर क्या होता है दोस्तों, जब इसकी जो सॉकेट है वो यहाँ पर ढीली हो जाती है और जो ऊपर का कवर है दोस्तों वो यहाँ पर ढीला बैठता है। तो जैसे हम इसमें करंट देते हैं तो बेरिंग के अंदर दोस्तों और सॉकेट के अंदर हल्की सी जगह बन जाती है, जिसकी वजह से दोस्तों हमारा पंखा खटखट की आवाज़ करता है, चलता है लेकिन खटखट की आवाज़ करता है। तो यहाँ पर इसे ठीक करने के लिए बस आपको एक रेती को लेना है और सॉकेट के ऊपर साइड और नीचे साइड आपको रेती से यहाँ पर हल्के हल्के दिंगान बना देना है। तो यहाँ पर दोस्तों हम रेती से यहाँ पर हल्के हल्के जो निशान हैं हम सॉकेट के चारों तरफ यहाँ पर बना देंगे। तो सेम दोस्तों यहाँ पर जो सॉकेट पर हमें निशान को लगाना है, तो सेम दोस्तों हमें ऊपर की जो सॉकेट है यहाँ पर भी हमें निशान लगाना है। तो आपने दोस्तों इतना सा काम कर दिया तो आपका जो सीलिंग फ़ैन है दोस्तों खटखट की आवाज़ आ रही थी वो दोस्तों आना बंद हो जाएगी। यहाँ पर दोस्तों हम सीलिंग फ़ैन की जो रॉड है दोस्तों इसमें हम रेती से निशान को लगा लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमने पंखे की जो सॉकेट है इस पर हमने बिल्कुल खुरखुरा सा कर दिया है। तो यहाँ पर निशान देखिए दोस्तों यहाँ पर लग चुके हैं। तो सेम हमें निशान इस साइड भी लगाना है। तो यहाँ पर जो सॉकेट है बिल्कुल यहाँ पर चिकनी है, अब हम रेती से इसके ऊपर यहाँ पर निशान को लगा देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक बात का ध्यान रखना है, जब भी आप सॉकेट पर निशान लगाएं तो आपको इस बात का ध्यान रखना है कि जो हमारी रेती है वो कॉइल पर ना लगे। अगर हमारी जो रेती है कहीं कॉइल पर लग गई तो हमारी यहाँ पर कॉइल ख़राब हो सकती है। तो इस बात का आपको खासकर ध्यान रखना है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही आराम से इस पर निशान को लगाना है। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी जो सॉकेट है सीलिंग फ़ैन की इस पर हमने निशान को लगा दिया है। हमें दोनों साइड यहाँ पर निशान को लगाना। तो देखिए यहाँ पर हमने बिल्कुल रॉड को खुद खुदा सा यहाँ पर कर दिया है। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो हमारा नीचे का कवर है ऊपर का कवर है वो बेरिंग के अंदर दोस्तों पहले ढीला बैठता था, अब जो हमारा स्टार्टर है और जो कवर है दोस्तों बिल्कुल यहाँ पर टाइट बैठेगा और हमारा जो सीलिंग फ़ैन है बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर चलेगा, ना ही आवाज़ करेगा बिल्कुल दोस्तों। तो यहाँ पर अब हम इसकी जो फिटिंग है वो यहाँ पर कर देते हैं, फिर पंखे को आपको यहाँ पर चलाकर दिखाते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमने सीलिंग फ़ैन को फिट कर दिया है, अब हम इसको चलाकर देखते हैं। तो यहाँ पर
जो इसका मेन प्लग है इसको हम लगा देते हैं लाइट पर, और जैसे ही हम इसको लाइट पर लगाते हैं तो जो हमारा सीलिंग फ़ैन है बिल्कुल यहाँ पर साइलेंट चल रहा है, और जो खटखट की आवाज़ आ रही थी वो भी यहाँ पर ठीक हो चुकी है। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक शेयर दोस्तों कमेंट, और चैनल को हमारे सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी जो वीडियो दोस्तों लगातार आपके पास पहुँचती रहे। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत।